નમસ્કાર વિદ્યાર્થી મિત્રો મારી યુટ્યુબ ચેનલ વિદ્યાદીપમાં સૌનું હાર્દિક સ્વાગત છે મિત્રો આજના વિડીયોની અંદર આપણે ધોરણ અગિયાર વિષય છે હિન્દી તેમાં દ્વિતીય સત્રમાં પાઠ સત્તર આ પાઠનું નામ છે ગઝલ આ પાઠના સ્વાધ્યાયના પ્રશ્નો અને તેમના જવાબોનું સંપૂર્ણ સોલ્યુશન આજે આપણે આ વિડીયોની અંદર મેળવીશું વિદ્યાર્થી મિત્રો જો તમે મારી ચેનલમાં નવા હોય તો મારી ચેનલને જરૂરથી સબસ્ક્રાઈબ કરો વિડીયો લાઇક કરો શેર કરો અને

कवि काटे वाले रास्ते पर भी चलते रहने की बात करते हैं बीजो प्रश्न जीत हो या हार लेकिन कवि क्या करने को हमेशा क्या करने को हमेशा तत्पर है तो जवाब उसे ऑप्शन का संघर्ष त्रीजो प्रश्न कवि ने दुनिया को रोशनी देने के लिए क्या जला दिया है घर चौथो प्रश्न कवि किससे दो दो हाथ करने की सोचता है मौत से प्रश्न नंबर बे निम्नलिखित प्रश्नों के एक एक वाक्य में उत्तर दीजिए पहला प्रश्न लोगों के दिलों में पलने के लिए कवि क्या कर सकता है जवाब लोगों के दिलों तैयार रह सकता है बीजो प्रश्न मौत के मौत के भी सामने आने पर क्या करना चाहिए मौत के भी सामने आने पर क्या करना चाहिए जवाब मौत के सामने आने पर सिन्हा कर उसे लड़ने के लिए तैयार रहना चाहिए कलम छीन जाने पर कवि क्या करेगा कलम छीन जाने पर कवि अपना सर्वस्व निछावर करके लोगों में चेतना जगाना जगाता रहेगा चौथो प्रश्न मुसीबत में भी किस तरह हंसते रहना चाहिए जवाब मुसीबत में भी चिंताएं छोड़कर मदमस्त होकर हंसते रहना चाहिए प्रश्न नंबर त्रन निम्नलिखित प्रश्नों के सविस्तर उत्तर दीजिए पहला प्रश्न सुख शांति के लिए कवि क्या करना चाहते हैं जवाब कवि संसार में सुख शांति चाहता है इसके लिए संघर्ष करने में वह अपने आप को खपा देने को तैयार है यहाँ तक कि उसे अपना सर्वस्व न्योछावर करने में भी कोई संकोच नहीं है लोग उसके मार्ग में कितने ही व्यवधान डाले कवि उनकी परवाह किए बिना अपने लक्ष्य पर बढ़ता रहेगा आंधी तूफानों में वह दीपक की तरह लोगों के कल्याण मार्ग को रोशन करेगा कैसे भी कठिनाइया आए वह उनसे डरकर हार नहीं मानेगा मौत आएगी तो उसका भी वह सिना तान कर सामना करेगा वह किसी भी अन्याय के सामने नहीं झुकेगा इस तरह सुख शांति के लिए कभी हर तरह का संघर्ष करते हुए अपना बलिदान देना चाहता है बीजो प्रश्न मनुष्य का जीवन संघर्ष से भरा है कविता के आधार पर स्पष्ट कीजिए मनुष्य का जीवन मार्ग है इसमें कदम कदम पर व्यवधान आते हैं आंधी तूफान जैसी भयंकर परिस्थितियां जीवन मार्ग को कठिन बना देती है कठिन संघर्ष में अपने आप को खपा देने के लिए तैयार रहना पड़ता है कभी कभी तो संघर्ष करने के साधन भी छीन जाते हैं और अन्याय से लड़ते हुए जान गंवाने की नौबत भी आ आयकार की तरह मुसीबतों का सामना करना पड़ता है इस प्रकार मनुष्य का जीवन तरह तरह के संघर्षों से भरा है प्रश्न नंबर चार आशय स्पष्ट कीजिए पहलू आंधियों में भी दिया बनकर बनकर के मैं चलता रहूंगा आंधी में बहुत शक्ति होती है उसके सामने मिट्टी के मामूली दिए की कोई औकात नहीं होती इसके बावजूद मामूली दीपक तेज आंधी में भी जलते रहने का अपना धर्म निपाना निपाता रहता है भले ही वह बुझ जाए नष्ट हो जाए लेखक भी इसी तरह बड़ी से बड़ी मुसीबत का सामना करते हुए संघर्ष करने संघर्ष करते रहना चाहते हैं, भले ही इस प्रयास में उन्हें मिट जाना पड़े बीजो जीत हो या हार पर संघर्ष में करता रहूंगा मुश्किलों का सामना करने में सफलता और असफलता दोनों ही मिल सकती है इसीलिए संघर्ष करने में इस बात का विचार नहीं करना चाहिए कि इसमें केवल जीत ही हासिल होगी मुख्य बात है सामना करना अर्थात संघर्ष करना इसीलिए कवि फल की चिंता किए बिना संघर्ष करते रहना चाहते है त्यारछे प्रश्न नंबर पांच काव्य पंक्ति पूर्ण कीजिए पहले मैंने अपना घर चलाकर रोशनी दुनिया को दी है मिल सके सुख इस चाह को इसीलिए मरता रहूंगा कलम भी छीन ले चाहे जमाना फिर भी अपने खून से तो गीत में लिखता रहूंगा त्यार नंबर छह पर्यायवाची शब्द लिखिए काटा तो तीनों समानार्थी शब्द शूल दिया दीपक हमेशा सदा डर भय जीत जय हार पराजय ત્યાર પછી પ્રશ્ન નંબર સાત વિલોમ શબ્દ લિખીએ ડર તો તેનો વિરોધી શબ્દ નિર્ભયતા હંમેશા તો કભી કભી ફૂલ રોશની તો અંધેરા મુશ્કેલ તો આસાન વિદ્યાર્થી મિત્રો આપણે ધોરણ વિષય છે હિન્દી તેમાં પાઠ સત્તર તેમના સ્વાધ્યાયનું સંપૂર્ણ સોલ્યુશન પૂરું કરીએ છીએ આગળના પાઠના સ્વાધ્યાયનું સંપૂર્ણ સોલ્યુશન મેળવવા માટે મારી ચેનલને જરૂરથી સબસ્ક્રાઈબ કરો વિદ્યાર્થી મિત્રો ફરી મળીશું પાઠ અઢારની ની અંદર ત્યાં સુધી આવજો